मेरे घर के बाहर बहुत हाई सिक्योरिटी रहती है हर टाइम। देखो चिली पटेटो कैसे सो रहे हैं। पटेटो तो गमले को तोड़कर उसके ऊपर ही सो रहा है। और ये छिपकली कैसे सो रहा है। रात को जागते हैं, दिन भर सोते हैं। मेरे घर की हालत अलग ही रहती है पूरे दिन। और देखो यहाँ टिमटिम बागड़ बिल्ली से लड़ने को तैयार हो रही है। और यहाँ ये मंकी मुझसे लड़ने को तैयार हो रहा है। और यहाँ ये कांता भाई छिपकली बनकर लेटा है। ऐसी छिपकली सिर्फ साउथ अफ्रीका के जंगलों में पाई जाती है। फिर मैं अपनी छोटी सेना से मिलने जाता हूँ। ये इनको कोई बीमारी नहीं हो रही है। ये खाना खाकर मोटू मोटू से हो जाते हैं बस। ये प्लूटो भी इनसे मिलने आता है। फिर मैं ट्रैक्टर लेकर फार्म पर जाता हूँ। तो ये प्लूटो महाराज भी जाने को करता है, लेकिन मैं इसको नहीं लेके जाता। ट्रैक्टर पर सेफ